मैं स्पार्क प्लग हूँ। मुझे इग्नोर किया तो इंजन हिलेगा, पावर गिरेगी और फ्यूल आपका जलेगा। मैं बैटरी टर्मिनल हूँ। लूज हुआ तो गाड़ी लेजी हो जाती है और आप बैटरी को ब्लेम कर देते हो। मैं ब्रेक पैड हूँ। मैं पहले बोलता हूँ स्क्वीक के थ्रू। लेट हुए तो डिस्क भी मेरी साथ मर जाती है। मैं इग्निशन कॉइल हूँ। आप एक्सेलरेटर दबाते हो पर रिस्पॉन्स नहीं मिलता। रीजन? मैं वीक हूँ। मैं सस्पेंशन हूँ। स्पीड ब्रेकर को जंप समझा, बिल मुझे भरना पड़ता है। मैं ऑयल फिल्टर हूँ। टाइम पर चेंज नहीं हुआ तो इंजन को गंदी मेहनत करनी पड़ती है। मेन थर्मोस्टेट हूँ। गलत टेम्परेचर इक्वल्स एक्स्ट्रा वेयर, एक्स्ट्रा फ्यूल, एक्स्ट्रा टेंशन। मैं रेडिएटर फैन हूँ। ट्रैफिक में बंद हुआ तो गाड़ी चुपचाप ओवरहीट हो जाती है।